केते जोर वर्षा होची संग माने बहुत जोर वर्षा होची जाइए झील को नहीं आसली से गाधेब आउ कौन खाइब यही सब कम मोर गोटे घंटा चली जाए बाबूर ये ड्रेसटा मो बापा देइथिले मो बापा थिला बेले ब्लू कलर तार झीर छोट बेले ना ब्लू कलर भारी पसंद थिला जिते बेले लिटिना बापा जाइथिले तो ड्रेस किनवा पई प्रथमाष्टमी रे एटा देइथिले प्रथमाष्टमी ना प्रथमाष्टमी नुहे एटा जो ठाकुमा 11 को एटा हम घर आसथिला ता पे ठाकुमा आजा आजा मते छाड़ी पड़े मन धो कौन गुडू हेलो एवरीवन जय जगन्नाथ तो मु आज संध्या बेलर रूटीन आपण मानक सहित शेयर करी बर्तमान तो संध्या हैनी आउ 3टा बेलठू एपटे ना डेली वर्षा आपण मैंने देखिपे केमी वर्षा होची आउ झीर करेक्ट स्कूल टाइम रे स्कूल तार बस आसवा टाइम रे ही वर्षा होता तो मुझे तार बस स्टॉप को छता नहीं जाइली नहीं आसली झील ना आज बहुत मो बापा को मिस करुँची आउ कांदुची भी आपण मैंने देखिपे तो मिरर पछरे केमती मुह लुचे कांदुला से जो ड्रेसटा ब्लू ड्रेसटा पिंधि से मो बापा देते तो पिंधला बेले जो दिन भी पिंधे से दिन मो बापा को मिस करे वर्षा टी छाड़ी जाइला पुणी देखते सांग मैंने केमी वर्षा स्टार्ट हो गला पुणी तो झील आज परोटा नहीं जाइला लंच बॉक्स रे तो से जो दिन परोटा एमती नहीं जाए थे सी आसिले मुझे भात रखी था मुझे गाधुआ भात खाई था किसी भात रखी था भात आ डालमा बनई थी आ भेंडी भजा ताको मु खुआई दे सारापर मुझे काकरा बनाऊँगी कहीं काकरा किसी प्लान सेमती नाला तो वर्षा होती जिते नड़िया गुड़ तो सब रही थाए आसे प्रिपेयर करदेली काकरा बनइबार कहीं वर्षा पागरे टी एमती गरम गरम काकरा हो छणा छणी जिनस खाइले टी भल लगे पूरा साइड रे भाजिक रखी नहीं पानी रे लुण आ खाइबा सोडा चीनी अल्प देइची तापरे पान मधुरी देकी किसी समय फुटिला परे अटा सुजी दुईटा को हाफ हाफ मिक्स करके रखी थी तो ताकू एबे मु पकेकी जंतुणी बनाऊँगी ये भल भाव जंती हो सारा पर ताकू किसी समय आम घोड़े ढांकी रखीदबा कहीं भितर भितर से किसी समय सीझीज आ सीझीगला आम जो काकरा बनइबा ना से पूरा सॉफ्ट हो जाइथिबो आणटा आउ एपटे वर्षा एमती होउची जे मझे किसी समय छाड़ीगला झील स्कूल आसवा पर पुणी स्टार्ट हो जाए वर्षा साइड वर्षा होची एपटे मु काकरा बनाऊँगी तापर झील एमती मन दुख करने ना मते टोटाल भी भल लगेनी आउ सी जो दिन ये ब्लू ड्रेसटा पिंधे सी भी मन कष्ट करे अजा ड्रेस देइथिले आउ कुआडे छाड़ी चली गले से एई वार्डटा जा हेले भी कहबो ए ड्रेसटा जो दिन पिंधे आउ सी एमती कहले ना मते जम्मारू भल लगेनी छाड़न्तु कौन करवा मन कष्ट कले यही तो जीवन से माने छाड़ी गले तापर आमे भी एमती आम छुआ मानू छाड़ी जीवा यही तो दुनिया ना रोटेशन लाइफ आउ ता सहित समय सहित आमको ताल देकी चलवा पड़ो मन कष्ट कले कौन हम चलतु सांग मैंने बनई नवा गढ़ी नवा बनई नवा कौन गढ़ी नवा काकरा सबू आटा को भल भाव जमी अटा माखती मुझे माखी नौची सॉफ्ट हो गले तापर बनवाई भल हम फाटबनी साइड रू एपटे जितेबले भी वर्षा हम ना ये 2टा 3टा ठारू वर्षा स्टार्ट हो राति सारा भी वर्षा हो किंतु सकाळू सकाळू उठिला बेलू वर्षा छाड़ी जाइथिबो वर्षा छाड़ी जाइथिबो दिन सारा खरा पुणी 2टा 3टा हम वर्षा स्टार्ट हो माने एमिति गोटे दिन नाही जे को दिन सारा वर्षा हो दिन में खरा हम कपड़ा पत्र सब बढ़िया सुखीज मत से भल लगे कहीं राति सारा वर्षा हो किंतु दिन में आम कपड़ा सुखापी निहाती दरकार ना खरा एमती माने गोटे दिन नाही जे माने सेप्टेम्बर अक्टोबर नवेम्बर ये 3 मास डिसेम्बर भी टिके वर्षा हुए किंतु ये 3 मास एपटे 2टा 3टा ठारू डेली वर्षा हम रात वर्षा छाड़ी
तो मुझे एपटे आपण मान सहित सांग मैंने कथा होना सब गढ़ी सारे काकरा तापर काकरा गढ़ी सारे राशि किसी मु थाली उपर पकई नहीं कि छपे नौ राशि टे सैड्रे लगिगले ना छाणिला खावा टे क्रिस्पी बन हम आउ बहुत टेस्ट भी लगे आमती बनइबे ना बढ़िया लगे जमती घी पिठार सब लगाते कि राशि सेमतिका काकरा उपर लगेदेवे ना भल लगे मुझे दिन एमती करी बर्तमान तो वॉइस ओवर करुँची ना डायरेक्ट वॉइस दोइनी आउ भल टेस्ट बनी चलतु रेडी हो गलानी ताकू आम गरम तेल रे गोटे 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 कटकट करके भाजी नवा तापरे एबे संध्या हो जाइथिला हजबैंड भी आसिक पहुँची जाइछंती सेथिपई मु टिके चा बेसी करके बनैछि आ दुईटा कप रेडी कर नेली आ वर्षा दिन ना वर्षा एपर्यंत भी छाड़ीनी होउछि टिके गरम गरम चा रो मजा नबा वर्षा पाग सह काकरार भी मजा नबा आसंतु सांग माने आपण माने भी शेयर हेबे आम सहित आ वर्षा पाग सह गरम टी आ देखंतु सांग माने केमिति वर्षा ओके फ्रेंड्स रहिली जय जगन्नाथ शुभ रात्रि।